यार एक छोटी बच्ची दिन भर काम करती है और पापा आराम से सोते हैं। रुको पापा को अभी सबक सिखाती हूँ। अरे बाप रे, क्या हो गया बेटा, तूने ऐसा क्यों किया? उठो जल्दी से और ये कपड़े धो। ठीक है बेटा, मैं अभी धोता हूँ, तुम आराम करो। चलो ये सो रही है, इसके 2000 की नोट चुरा कर 10 की नोट रख देता हूँ। तो अच्छा, आप मेरे पैसे चुराते हो? ये लो बेटा, मुझे माफ कर दो। पैसे इधर लाओ, आज के बाद कभी चोरी मत करना। ये लो आपके 10 रुपये। पापा बहुत दिन भर सोकर जूस पीते रहते हैं। अभी पापा को सबक सिखाती हूँ। जूस वाले पाइप को निकाल करके करेले के जूस में पाइप को रख देती हूँ, तब मालूम चलेगा। थू, ये क्या इतना करवा है।